हेलो फ्रेंड्स एंड डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल पाठशाला। रिवीजन टेस्ट के बाद आज फिर कंटिन्यू हम क्लासेस करेंगे। सो नर्सरी में आज हम इंग्लिश राइम पढ़ेंगे। रेन रेन गो अवे। सो लेट्स स्टार्ट। Rain, rain, go away, come again another day. Little Johnny wants to play. Rain, rain, go away. थैंक यू। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, फॉलो एंड शेयर एंड प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल।